डियर स्टूडेंट्स, फ्रेंड्स, ऑल ऑफ यू, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे। हमारा जो चैप्टर है, हम डायरेक्ट अपने चैप्टर के बारे में बात करते हैं। हमारा जो चैप्टर है वो वोवल आई के ऊपर है। वोवल आई के साउंड के हमने कई क्लिप्स आपको दी हैं और अब हम उसके वोवल आई के साउंड के सेंटेंसेस लिखवा के वो रीड करा रहे हैं ताकि पढ़ने में आसानी हो। ठीक है, नाउ लुक एट बोर्ड। देखें, हम देखा साउंड ऑफ वोवल आई के सेंटेंसेस। वोवल आई की जो आवाज़ है कई तरह की है। कभी उसमें आवाज़ नीचे आती है, कभी जो है सी बड़ा के साथ छोटी ई आता है, सब आपको बता चुके हैं। अब हम सेंटेंस देखते हैं। देखिए, आई एम फाइन। आई एम फाइन। फाइन ये आई का साउंड है, मैं अच्छा हूँ। फाइन बड़ा आ और फिर छोटी, ये हमने आपको साउंड बताया था। ही इज, ये जो आई का साउंड है हमने उसको रेड से लिखा है ताकि आई का साउंड आराम से क्लियर हो, हम पढ़ने में आसानी हो। ही इज अ किंग, ये आई का साउंड नीचे, किंग। शी इज हिज नीस, आई और ई बड़ी की मात्रा, इज हिज नीस। द थीफ, आई ई, द थीफ हिट मी, हिट छोटी ई की मात्रा, आई ई बड़ी की मात्रा, द थीफ हिट मी। दे हैव, सारे के सारे जो इसमें वर्ड्स हैं ए ई और आई के हैं, जो वर्ड्स हमारे हो चुके हैं। ठीक है, ओ और यू का कोई वर्ड नहीं लिखा हमने इसके अंदर। दे हैव न्यू शर्ट्स, ये आई आर आपको साउंड बताया था, आई आर के साथ। ठीक है, शर्ट्स, दे हैव न्यू शर्ट्स। वी हैव 30, फिर दोबारा साउंड आया आई आर का। वी हैव 30 बॉल्स। ठीक है, 30 बॉल्स, डबल एल से पहले आएगा तो ओ हल्का हो, बताया था आपको एक साउंड में। नाउ आई का साउंड, वी हैव 30 बॉल्स। आई विल गिव, आई विल नीचे, आई विल गिव 3 बड़ी की मात्रा, 3 नाइस, आई और ई का साउंड, आई उसके बाद फिर कॉन्सोनेंट फिर वोवेल। आई विल गिव 3 नाइस पेन्स। हिज फर्स्ट, आई आर का साउंड, हिज फर्स्ट बेबी इज वीक। The cat will kill the rat. Will kill. Tim hid under that table. I will sieve, I का साउंड, छानना, sieve. I will sieve this item. मैं इस आइटम को छानूंगा। ये मैं ट्रांसलेट नहीं कर रहा अभी, क्योंकि ट्रांसलेशन के लिए अभी हमने कुछ पढ़ाया नहीं है आपको, बाद में इंशाल्लाह बताएंगे। सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं, बोलना सब बताएंगे इंशाल्लाह। हामिद लाइक्स, देखिए आई और ये आगे ई, हामिद ये आई का साउंड, लाइक्स द काइट्स, ये साउंड आ गया आपका। अब आगे जिप अप दिस बैग, जिप चेन जो है, जिप अप दिस बैग, ये आई का साउंड। ब्रिंग सम राइस, ये आई और ई का साउंड। सिट हेयर, सिट हेयर, हेयर भी कई होते हैं, ये भी आपको बताएंगे। हेयर कई तरह के होते हैं, बाल भी हेयर होते हैं, उसकी स्पेलिंग अलग है। हेयर खरगोश भी होता है, ठीक है ना। सिट हेयर। राइड दिस बाइक, पूरा आई का साउंड है इसमें। ठीक है, लेट ई का साउंड, आई का साउंड। लेट हिम टेक फ्राइड राइस, अभी आपको एक मेरे क्लिप में आपको बताया था, जो काम हो गया वो सेकंड फॉर्म होती है। फ्राइड राइस यानी कि चावल तले जा चुके, फ्राइड। लेट हिम टेक फ्राइड राइस यानी कि उसे फ्राइड राइस खाने दो, लेने दो। ड्राइव, देखिए ड्राइव आई का साउंड, ठीक है, 2 कॉन्सोनेंट है, डी को डी, ड्राइव द कार, ड्राइव द कार। ठीक है, हैव अ शील्ड, हैव अ शील्ड आई ई का साउंड। ब्रिंग अ डाइस, ब्रिंग अ डाइस। ठीक है, लाओ एक डाइस, लाओ, डाइस होता है ना लूडो का दाना जो होता है, डाइस। 30 बर्ड्स हैव वाइट विंग्स, ऐसे लिखा 30 वर्ड्स, छोड़ तो कुछ भी है, साउंड कैसे लिखा। ठीक है, 30 वर्ड्स, आई आर का साउंड, आई आर का साउंड, आई ई का साउंड, आई का साउंड। ठीक है, हैव वाइट विंग्स। फर्स्ट बेबी, फर्स्ट आई आर का साउंड, इज इन 3rd लाइन। ठीक है, आई आर का साउंड। ही विल गिव अ नाइस ड्रेस, ही विल गिव अ नाइस ड्रेस। ये हमने कोशिश करी है कि वर्ड्स लिखने के लिखकर, ताकि आपको आसानी से पढ़ना आ जाए, पढ़ने में आसानी हो। आई थिंक ये सब क्लियर हो गया होगा आपके। हमारी नेक्स्ट जो क्लिप है वो इंशाल्लाह ओ के साउंड के ऊपर आपको देंगे और बहुत जल्दी आपसे नेक्स्ट क्लिप के अंदर मुलाकात होगी।
अगर आप अभी तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन और इस वीडियो को शेयर जरूर करें ताकि लोगों का फायदा हो। ओके, थैंक यू।